फेसबुक स्टोरी म्यूज़िक साउंड प्रॉब्लम। अभी के टाइम पर फेसबुक पर एक ग्लिच आए हैं और वो ग्लिच है, अगर आप किसी का भी फेसबुक के अंदर स्टोरी देखने जाओगे तो उस स्टोरी का साउंड आपको सुनाई नहीं देगा, आवाज़ सुनाई नहीं देगा। तो देखिए, ये फेसबुक का स्टोरी है। चाहो तो आपका वीडियो देख सकते हो, आपका फ़ोटो या फिर किसी का भी स्टोरी देख सकते हो और उस स्टोरी पे आपको साउंड देखने को नहीं मिलता है। क्या आपको भी यही प्रॉब्लम है? कब से प्रॉब्लम आई है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना है और भाई 1 मिनट के अंदर इनका सॉल्यूशन देने वाला हूँ, ठीक है। तो देखिए, मैं यहाँ पर किसी भी स्टोरी को देखता हूँ तो भाई इनका साउंड हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर ये एक प्रॉब्लम आई है। इस प्रॉब्लम को फिक्स करना काफ़ी ईजी है। बस आप एक बार अपना फ़ोन को यहाँ पर देखो, सबसे ऊपर आप वॉल्यूम बटन पे टाइप करो और यहाँ पे टाइप करके देख लीजिए आपका जो ये साउंड है ये फुल है कि नहीं, ठीक है। काफ़ी लोग इसको गौर नहीं करते हैं। ये एक तरीका है, मैं 3-4 तरीका बताऊंगा, कोई ना कोई तरीका आपका 100% काम कर जाएगा, ठीक है। एक और तरीका है इस वाले प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। अगर आपको फेसबुक के अंदर म्यूज़िक पर साउंड प्रॉब्लम आते हैं ना, तो देखो, आपको आपके फ़ोन के सेटिंग के अंदर चले आना है और आने के बाद भाई आपको आना है यहाँ पे ऐप या फिर ऐप मैनेजर, ऐप मैनेजमेंट नाम का ऑप्शन होंगे, यहाँ पे आपको टैप करना है। करने के बाद आपके फ़ोन का जितना भी ऐप रहेंगे सब यहाँ पर शो होगा। इनमें से आपको फेसबुक ऐप को खोजना है, ठीक है। तो देखो, यहाँ पे इस टैब से आने के बाद फेसबुक ऐप को एक बार फोर स्टॉप करके ओके पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अभी आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुआ है, ठीक है। वीडियो को गौर से देखना है। नीचे आना है, स्टोरेज एंड कैचे मिलेंगे, यहाँ पे आओ और फेसबुक ऐप को एक बार क्लियर कैचे कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको सिंपली बैक आना है। बैक आने के बाद अब आपको करना क्या होगा, आपको आपकी फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर मिलता है, गूगल प्ले स्टोर। यहाँ पे आओ, सर्च पर आओ और फिर से सर्च पे आओ और आपको यहाँ पर सर्च करना है फेसबुक, ठीक है। तो देख लीजिए, अगर आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार का अपडेट शो होता है तो फेसबुक ऐप को अपडेट कर लीजिए, ठीक है। काफ़ी लोग का कमेंट आए थे वीडियो पे, तो काफ़ी लोग बता रहे कि भाई ये अपडेट के बाद फेसबुक के अंदर म्यूज़िक साउंड प्रॉब्लम आई हैं। अगर ये बात है तो उनका भी सॉल्यूशन दूंगा, ठीक है। पहले से अपडेट कर लिए हैं, अपडेट करने के बाद आपका म्यूज़िक पर साउंड प्रॉब्लम आई है तो इस वीडियो के कमेंट में बताना है, या फिर आप अभी तक अपडेट नहीं किए हैं तो अपडेट कर लीजिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर इस टैब से क्लिक करोगे आपका ऐप अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और भाई आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगे, ठीक है। तो अब आपको करना क्या होगा, देखो, आपको डायरेक्टली ओपन करना है फेसबुक ऐप को। अब आप जैसे यहाँ पर ओपन करोगे ना तो आप किसी का भी यहाँ पर स्टेटस देखो, आपका यहाँ पर साउंड आ जाएंगे, देखिए, है ना। प्रॉब्लम फिक्स हो गए हैं। अगर आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुए हैं तो इस वीडियो के कमेंट में बताएंगे। एक और तरीका बताता हूँ, इसको फॉलो करने के लिए आपका फेसबुक का यहाँ पर 3 लाइन शो होगा। 3 लाइन शो होने के बाद आपको हेल्प एंड सपोर्ट मिलेंगे, यहाँ पे आना है, फेसबुक टीम से बात करना है। बात करना काफ़ी ईजी है, ठीक है। रिपोर्ट ए प्रॉब्लम के अंदर आना है, ये 2 टिक अगर अलाउ है तो पहले इसको ऑफ कीजिए। कंटिन्यू टू रिपोर्ट, यहाँ पे आओ, ठीक है। आने के बाद आपको प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट लेना है, ठीक है। स्टोरी म्यूज़िक का आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और लेने के बाद आपको यहाँ पर देखिए मिलेगा इंक्लूडेड। यहाँ पे आने के बाद आपका प्रॉब्लम किस पे आते हैं, स्टोरी पे ना, तो आपको स्टोरी को सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ पर एक प्रॉब्लम टाइप करना है। प्रॉब्लम टाइप करना काफ़ी ईजी है। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे रख लेना है, अगर ट्रिक काम कर गए तो, ठीक है। देखिए, आपको यहाँ पर क्या टाइप करना है, आपको यहाँ पर ये टाइप करना है। अगर आपको टाइप नहीं करना है, आपको लगता है कि ये जो वर्ड है काफ़ी लॉन्ग है, तो मैं आपको बताऊंगा ये वर्ड आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इस वर्ड को यहाँ पर पेस्ट कर दिया हूँ, ठीक है। आप चाहो तो वीडियो को रोककर क्वालिटी बढ़ाकर आप लिख सकते हो। अगर आपको नहीं लिखना है तो देखिए, ये मेरा यूट्यूब चैनल है। यूट्यूब चैनल पर यहाँ पर मोर का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर टाइप करो, यहाँ पर टेलीग्राम लिंक मिलेगा, ठीक है। टेलीग्राम पे टाइप करो, मैं वहाँ पे आपको वो वाला लिखावट भेज दिया हूँ, ठीक है। अब आपको यहाँ पर अपलोड ए फ्रेम, यहाँ पे टैप करोगे तो आपका जो प्रॉब्लम आए थे ना उसका स्क्रीनशॉट ले लेना है और लेके आपको यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर लेना है, आपका सेंड हो जाएंगे, ठीक है। 24 आवर्स या फिर 2-3 मिनट या फिर 1 घंटे का वेट कीजिए, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगे, ठीक है। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना है कितने लोगों का प्रॉब्लम फिक्स हुआ है कि नहीं, ठीक है।